जय श्री राम सभी को। तो दोस्तों, अगर आप कभी घुटनों में दर्द रहता है, कट-कट की आवाज़ आती है, चलने फिरने में प्रॉब्लम होती है, जीना सीढ़ी चढ़ने में बहुत दर्द होता है, या डॉक्टर ने आपको ऑपरेशन बोल दिया है कि अब तो आपके घुटने बदलने ही पड़ेंगे, तो ये वीडियो आज की आपके लिए है। तो आयुर्वेद में वैसे तो बहुत सारे नुस्खे बताए गए हैं, उनमें से मैं एक नुस्खा आपको बता रहा हूँ आज फिर। 100 ग्राम अश्वगंध नागौरी, 25 ग्राम सुरंजान मीठी वाली, और 25 ग्राम सौंठ, और 25 ग्राम अम्बा हल्दी, और 20 ग्राम लाना आपको बिही दाना। इन सबको लाकर सुखाकर कूट पीस कर एक पाउडर बना लें, और ये पाउडर खाना खाने के बाद 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच रात में दूध या पानी के साथ सेवन करें। आप देखेंगे 1 महीने के प्रयोग से ही आपके घुटनों का दर्द बहुत ही हद तक कम हो जाएगा या बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो आप लाएं, यह नुस्खा आजमाएं, और हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो आपको अच्छी लगती हो, आपको फ़ायदा मिलता हो, तो आप लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। धन्यवाद।